हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और इस व्लॉग में हम कंपैरिजन करेंगे। जोर से तो बोल। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और इस व्लॉग में हम अपनी वाली BS6 2023 मॉडल, और ये है 2024-25 मॉडल है ये BS7, इनका कंपैरिजन करेंगे हम आज। दोनों में साइलेंसर सेम ही है वैसे, लॉन्ग बॉटल दोनों में सेम है। सी बैंड पाइप इसमें भी डला हुआ है, इस पर भी सी बैंड पाइप डला हुआ है। तो मेन पॉइंट्स बता देता हूँ आपको क्या डिफरेंस है इसमें मेनली। जैसे कि देख सकते हो आप, इसकी टैंकी थोड़ी बड़ी है, इसकी टैंकी थोड़ी ऊंची है, और इसका क्लस्टर भी डिजिटल वाला आ गया, अपनी वाली में नॉर्मल है अभी। और इसका पीछे से इसका टायर कंपनी से ओरिजिनल वाला है, थोड़ा पतला आता है, और इसका थोड़ा मोटा आता है। इसका जो इंजन है बीच में जो लाते हैं डिफरेंस है, इसमें J सीरीज़ का इंजन आता है, इसमें नॉर्मल वो पहले वाले ही आते हैं, EFI वाला 350। थोड़ी सी ना ऊंचाई भी इसकी थोड़ी सी ज़्यादा है, ये थोड़ा सा नीवा है अभी। और मैं आपको इसकी साउंड भी सुना देता हूँ, फिर उसकी सुनाते हैं। तो अभी गाइस मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाने वाला हूँ। अभी इसकी आवाज़ सुनाते हैं। तो ये कुछ इसमें आवाज़ थी इसकी और इसकी। तो आप कमेंट्स में बताना आपको आवाज़ किसकी ज़्यादा अच्छी लगी। मेन डिफरेंस है, इसमें किक आती है और इसमें किक नहीं आती। गाइस आपको मैं इसकी आवाज़ सुनाता हूँ।
बेशम